राम जी सारे ने नए ब्लॉग में स्वागत हो आपका। आशा करूँ कि आप सारे ठीक होंगे। और दादाजी की घड़ी मान दी थी चिराग जी। क्यों गई करनी तो ढिल्ली हुई हाँ इवनिंग को कर दी हुई आप पहले अपड़ की थी कड़ी उल्टी सरकार या कड़ी कर दीजिए दे या लिकड़ के पड़ेगी लिकड़ के पड़ गया था शुक्र है उरा पड़ गई नहीं कितने पड़ जा तो कोनी से घड़ी 7 महीना जैसे कोनी है ढीली कर दो फिर थोड़ी। बस हाँ ज्यादा घड़ी ना भी ज्यादा सरदा को सरदा को जी दे बंदा टेम देखिए जाओ अपना लोटिया लोटिया बैठा बैठा फिल्म हो रहा है। टेम देख ले फिल्म हो रहा है। दादाजी के फोन चलाओगे बताइए। मैंने कौन हाथ में सोई दादाजी चला देगा दे बार बार काट दे और कौन सा कोई नहीं है वो और काट लेगा। ये देखो दादाजी ये बिड करड़ी से कड़ी एक से करड़ी को नहीं फिर इसका डटने का कर या पहले लिकड़ की पड़ गई थी ये लिकड़े रही ये गदी करने आवे आजा कर भी दी यार मैं भी नहीं गदी करने ये देख दादाजी हम मिस्त्री पे करवा ले आवांगे को नहीं मैंने खोल दिया और वो दाऊ गाल देगा वो गालनी नान दी फिर ढिल्ली हो गया दिल्ली सारी करे जान के पड़ा कोई नहीं जान के करे तू ना भाई बाप की मत को आपके बाप की या सुखा जगह सब बादे बापड़ की दे हाथ लगा दादाजी तो जन हाथ लगा लगा सरकावे थोड़ा गाइस ने दादाजी खोस के मन दे दे ले माप पे करवा ले आऊंगी। ये मिस्त्री गाल देगा इसमें जिब्बे ये काय कड़ी से गिनी है गिन ले करवा के ले आओ 3 4 5 6 ये छठी कड़ी पाना थी मेरी याद छठी कड़ी पे किसी छठी इन पर हाँ ये दादा ने की के करता है आप पे तो करेगा हमें दूर करे सानो के कर दिया दादाजी ने बेरा कोई निकड़ी गालन का और मैंने यो काटा था तो मैंने सोची से ना दाऊ कर दूंगी फिर हो या को नहीं हो मेरे पे ये आड़ा मैंने निशान नहीं लाई थी उड़ करना था। हाँ ये लिकड़ी नहीं समा होगी पहले तो मैल था जड़े या डटरी थी ना या पत्ती सी उड़ा कुछ मैल था। अब वो मैल ही मैंने दिया साफ कर तो ये भी इसका केवरा मैल तो डटरी थी दादाजी केवरा मैल तो भी डटी हो कौन बना हुआ नो फिर मिस्त्री क्या में बैठे हैं जापा ने ज्ञान हो दादा लास्ट बार आखिरी बार देखूंगा तो ये बन की तो बात ठीक है और ना बनी ना तो अपनी ने गोद में लिए काट काट देख ली जो बात मिस्त्री मर गए सही कह और क्यों गाली कुछ मैं 2 मिनट का रास्ता बाजार का ये लेकर करवा ले आवांगी ना तो ये देखी उल्टी से फिर कर गई मन ने दियो ये हाथ में साथ तेरे भी मेले लग गए किसके क्या था घड़ी साथ के घड़ी साथ मैं घड़ी साथ सू सीधे कहाँ घड़ी साथ दोस्त कहाँ से मैं नहीं कल हम आ जाएगी थोड़ा मैं लट मारा की करा था लट मार रहता उसका मुड़ के एक तो काम कर घड़ी सही करवा और फिर ऊपर तो मेरे पर डायलॉग मार रहा है सही कसर है कोई नहीं 2 मिनट में निकल के पड़ी ठीक है यार घड़ी साथ में ले कोई नहीं तो आप भी राज्य रही से कड़ा राजी हंसी वाली बात करे थी ना सच्ची
तो मन ने कितना गलत करी मैं तो दाऊंगा करो ना गलत की करी यार देखो काम कर दिया लिगड़ी बढ़ जाए ले उसकी दादा तो उस मांगली मार मारनी हूँ नसर कावे बाप पे पड़ गई कदर दरी तो दा उड़ फिर उड़ चला दुकान पर करा के ले आवा उड़े ले जाओ तारा दुकान पर हो गया और न थोड़ी हो एक बार देखूं मैं ना ना ठीक है जी देखेगा हमारे देखो भी 10 बार गाली हंसी भी आओ यार घना दुख भी आओ नहीं आवा क्या गालनी तो नहीं आंदी आसी में आवा के दादाजी डायलॉग मारे ठीक हुआ दादा तो भाई यार कोई लग जा करने तो फिर या घड़ी न्यारी तो नहीं था और घड़ी है इधर की ना न्यारी की विदेश तले आवड़ी दादाजी की ना कई घड़ी न्यारी हो मेरा जादू गोप्पा का ब्याह में गई कौन चलता उड़ करवा जावा चल चलांगे ये आगे कटारिया जी और दादा की जो घड़ी साफ करूँ थी ना मैं कुंडा लिकड़ गया मेरे पास उसमें अरे दादा ने पूछूंगी कह रहा है मिस्त्री के गए थे बिठा के स्कूटरी पे और गए तो थे दादाजी कह रहा है मिस्त्री का है फैल होगी मैं तड़के उड़ा आगे बाजार में जाके करवा ले आऊंगी ये लोग है ना ये साफ कर दिया यो ना छेड़े तो मना करने को नहीं कराया दादाजी मेरे पर हाँ उस सुई मारा था यो हाँ सुई मारा था जी बोया है ले मन दे दे शाम के इधर दियो तड़के मैं उड़ा आगे बाजार में जाके और उड़ा करवा ले आऊंगी और आड़े कौन ही दुकान है उरे अपने इसमें आजाद नगर में दुकान के इन फोन नाम हो गया टाइम हाँ घड़ी में कोई देखता कौन 100 घड़ी थे ना घड़ी 700 हाँ मैं 2 ही कर काम हाँ जो 100 दुकानदार थे वह 2 ही दुकानदार पाऊंगे वे ठीक से ये चल गया ना फोन में क्यों कौन पीछे लाओ ये बात तो है कौन में कोई ब्याह बुआ आड़ा शौक का मारा लेवर गोरे और वो भी बडेरा आदमी मंदन की मारी बस कोई 400 की 500 की और बढ़िया गाड़ी लेवर कोई ना मैं करा लेंगी इसने तड़के सवेरे जाके मैं करा लेंगी सुने के है या करी हो चाहे मने नाम दादाजी तेरा लेवे नाम तारा लेवा है मेरा नाम दुआई दिया तो सुई तो तुमने ही मारी थी मैंने थोड़ी मारी थी तो सुई मारी थी मुझे मतलब ठीक थी सुई उड़ो कर मारी थी मैंने कौन मेरा कुंडा तो कुकरे खराब से दोनों में तो कौन से में होया वो दोनों में तो कौन से तय होया वो यही बात सही करे अपन हाँ तो फिर पूजा जा रही थी मन लेना आएगी पूजा मैं तेने कोई चाय बना लिए बोले तू नदन दे दी इतना मैं मानो ले आऊँ आता है बना के पिया बढ़िया शीशा मेरे सर में दर्द हो रहा है बोले बढ़िया ले प्यावांगे तो बना दी बढ़िया इलायची रुचि गिर के चाय बढ़िया ही चाय बना दी मंत्र खातर बढ़िया ही सर दुख था तो सही राम हो जाए गोली ले गोली के ना गुड़ तो कौन गिरे तो फिर चम किसी मनाओगे के चिराग हो रहा भीतर जी सारा ने वीडियो आपने या देखी है ना या जो वीडियो आपने देखी है या कल की है मेरी और कल जो मैंने बोलन की वीडियो बनाई थी ना उसके बाद में मैंने उस वीडियो में खांसी सी आओ थी तो मैंने 1-2 बार तो रोक ली थी जिस तरह खांसी सी आओ थी ना जो रोक ली थी जो रोक के बाद में मैंने बाद में बाबा ने वीडियो जीबे काट दी थी और उसके बाद मैंने इतनी जोर की खांसी आई जो मेरा जी लिकड़न हो गया मतलब पेशाब लिखना होगा मैं इतनी जोर जोर की खांसी आई मैंने जम्मा भूडे डाल खांसी आई उल्टी नारी पड़ी मेरा ने तो क्या था आई एकदम मूलसंद चली गई थी बिरन की और फिर मेरा एकदम मैंने उल्टी पड़ने तर फिर सर दुखने लग गया फिर मैं तो ना गोली लेके ना लौट गई थी फिर इन्हें चिटनी चटनी बनाई थी कल शाम ने फिर मैंने रोटी तो चूल्हा पगाल दी थी चून कूद के दिया था तो जिद करके बाद में वो लोग भी कौन बना पाए कोई भी वीडियो को नहीं बनाई किसी ने क्योंकि मैं हूँ कैमरा मैन घर में और मैं बताने वाला हूँ भी मैं वीडियो बताया करूँ भी बना लो
ये मेरी क्लिप ले लियो, ये मैं मन्नू ने लेके आऊँ, तो मैं कल मन्नू ने लेके आऊँ थी ना, वही क्लिप है मेरी दोहरा एक दादाजी की है। तो वो वीडियो तो वह वीडियो जो आपने देखी है ना इससे पहले, वो मेरी कल बस इतनी मना पाई थी मैं, तो मेरे पास थोड़ी थी तो मैं बोल के भी मना दूँ, क्योंकि मैं बता भी दूँ। तो मेरी तबीयत ये भी पे जब मैं बोलूँ ना, जब मेरा सांस सा उठा है एकदम, ये दे न्यू आज तो कई बार तो मैं तेज तेज बोलूँ हूँ, इस करके हो जाए खांसी सी आवे है। कल तो इतनी ज़्यादा तबीयत खराब है, फिर मैंने फ़ोन आपके जो बोलन की वीडियो कल शाम ने गिरी थी ना मैंने, उसमें आप देख लियो चाहे, और मेरा एकदम मैंने जुमा जोर की खांसी उठी, फिर मैंने वीडियो ही काट दी थी वह इध करके ना। यही को भी सारे जने इस तरह सपोर्ट मनाई रखो, और आप हिम्मत भी दे हो। और बेबे का न्यू आया था कि आप रिप्लाई कौन देंदे कमेंट की, दे बेबे फोन का मैं तो मैं डरती कौन देंदी भाई, मतलब उसमें के बेरा मैंने बेरा इतना नॉलेज को नहीं रही। बात कि आपके कमेंटा के नाम लिख के मैं ना भाई, जो आपके नाम है आपका कमेंट है वो जरूर तो जरूर वीडियो में, हर वीडियो में न्यू है 5-10 का वीडियो, एक वीडियो जो मैं बोल के वीडियो बनाऊँ हूँ रिश में मैंने 5 या 10 या जितने जने का मेरे पास होस्ट क्या नहीं, इतना नाम भी लेऊंगी कमेंट भी पढ़ूंगी, और जितनी भी 2 या 3 मिनट की वीडियो जरूर कमेंट के बारे में बनाया करूंगी। और हाँ, और भाई जो मेरी रूटीन है वह मैं आपने दिखाने लग रही हूँ। और दूसरी बात भाई, मैं अपने जीवन के बारे में जो मेरा बितिया है, जो पीछा का तो आपने को नहीं देख पाई आपने, तो मैं आराम से धीरे धीरे बताऊंगी सारे ने। और उसका कोशिश करूंगी कि मैं धीरे धीरे बोल के बताऊं, क्योंकि मैं तेज बोलूँ हूँ, तोड़ी बोलूँ हूँ, तो फिर मैंने मैं काल पछा डर लगने लगा कदे मखा उसे डल खांसी सी आ जाए। और आपका इतने ये भी मेरे बेबे के कमेंट भी मेरे ध्यान में है भी, दादाजी के लिए भी आप इतने अच्छे अच्छे कमेंट करो हो, चिराग की खातर भी करो भी, आप जराब पर आया करो, जूते पर आया करो। बेबे पर आऊँ क्या तक नहीं, तो लगभग तो भी पूरी कच्छी में दिखा है, जूतिया में दिखा है, कई बार बालक है काट के भगा भी दे, मेरी ध्यान ना रहे मैं काम करूँ। जिद बेबे आपका इतना अच्छा सपोर्ट मिलने लग रहा, बता क्या तो नहीं आऊँगी, सुतरे दिन भी आऊँगी, सब कुछ होगा। आप इस बाण ने इतना सपोर्ट करो कि आप बाण मतलब भी अपना घर परिवार में खुश रह इसका बढ़िया डाल, आपकी सपोर्ट की जरूरत है इस बाण ने। इस या बाण ने सपोर्ट कर दोगे, आप इसका चैनल ना बढ़ावा दे दोगे, ग्रो करवाओगे चैनल ने, तो कितनी खुशी की बात है, मेरे बच्चों के लिए भी, मेरे सबके लिए भी है ये बात है जी। ये मैंने सवेरे मैं उठी थी, मैं ये तो वीडियो मैंने एडिटिंग भी कौन करी थी, क्योंकि कल मैंने एडिटिंग करने की मेरी कोई हिम्मत कौन थी। ये एडिटिंग ही को नहीं हुई तो फिर मैं गिरूंगी कितना, फिर ये जो 2-3 क्लिप है मैंने वो जोड़ दूंगी, इसका मैं ही कर दूंगी एडिटिंग न्यू है, फिर मेरे ब्लॉग बन जाएगा सुतरा तो के बनेगा जी। सभी मना आप कुछ ना पसंद जरूर करियो, और लाइक करियो, शेयर करियो, और कमेंट जरूर कराया करो, कमेंट करो, आपके कमेंट पढ़ा भी है, और दादाजी ने भी पढ़ के सुनावा हाँ, आपके कमेंट दादाजी ने भी पढ़ के सुनावा हाँ। मैं उसने ये कहे तो राजी हुए है, दादाजी भी राजी हुए हैं कमेंट पढ़ के ने भी सुनावा हाँ। तो आपका ही सपोर्ट की भाई जरूरत भी है, और आपका सपोर्ट तो हिम्मत भी मना है, सब कुछ आप हो, कहने का मतलब कि सब कुछ आप हो तो मैं हूँ, जब मेरी ऑडियंस ना है तो मैं कौन है। मैंने इसी खातर मैं बोल के भी वीडियो बना दी, क्योंकि मेरे पास वीडियो थी एक को नहीं, और दूसरा रीजन ये हो कि मेरी तबीयत खराब थी, मैंने बताना था, क्योंकि मैं भी जब बीमार हो जाऊंगी तो फिर मेरे घर में कौन वीडियो बनाऊगा, कौन रोटी पानी बनाऊगा, ये बात है। और आज मन्नू की है छुट्टी, आज शनिवार ने ही मैं सवेरे यह वीडियो बनाने लग रही हूँ, टाइम हो लिया है 6 बजे का, तो ये मैं यहाँ बनाऊंगी तो यह वीडियो 8-8:30 बजे तक आप तो आ जाएगी। तुम्हें या एक बेबे सारे जने अपना अपना परिवार में खुश रहो, अपना अपना छोटा बड़िया की ध्यान रखो, और बेबे जो घर में कोई बड़ा है उसकी इज्जत करो, क्योंकि भगवान भी मतलब उन्हें में ही हुआ है, भगवान भी बड़ा बड़ा में छोटिया में लगा लो भी, जो घर का बुजुर्ग हुआ है बड़ा आदमी हो उसमें ही भगवान हुआ है। तो आप उसके इतनी भाई अपना गलती ना करे और उनकी सेवा पानी करे, उसी में भगवान भी खुश है, क्योंकि घर में ही भगवान हुआ है। ठीक है जी, मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, सारे ने राम राम जी। और वीडियो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करा करो। ठीक है जी, सारे ने राम राम जी।